Okay, good morning class. Today we are going to see about strings in language C. So हमने कल लास्ट लेक्चर पढ़ा था 2D array के बारे में. So we are continuing that array, 2D array, but sorry, array in terms of characters. So whenever you heard the word string, just remember this is a character array. I'll explain one by one. A number of methods related to strings, we'll see each one of them. So basically, we'll start with the definition. Okay. This is a character array, or you may say call it string. Class visible hai? String screen visible yes, hai bhi? sir. Okay. मैं थोड़ा character size बढ़ाता हूँ इसका, so that ये आपको screen में दिखे. Okay, this is the string or character array. मैंने वही बताया, हम कैरेक्टर एरे ही पढ़ रहे हैं क्लास. प्लीज डोंट गेट कंफ्यूज कि हम एरे कंप्लीट हुआ. एरे इज नॉट बीन कंप्लीट टिल नाउ, वी आर जस्ट मूविंग अहेड. तो हम एरे में पढ़ेंगे, जब बात करेंगे कैरेक्टर एरे की बात करेंगे तो वो कहलाएगा आपका स्ट्रिंग. तो आपको डेफिनेशन आप देख सकते हो, स्ट्रिंग इज अ कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स और सिक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स और सेट ऑफ कैरेक्टर्स. तो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ स्ट्रिंग. सपोज यू हैव दिस कैरेक्टर ए, दिस कैरेक्टर सपोज एम आई एंड टी, दिस आर द सम इंडिविजुअल कैरेक्टर्स. When I merge them together, like A, M, I, T, this becomes string. Any meaningful name is known as string. These are simple individual characters. When I write a collection of characters, when I collect those characters together, it creates a string. Any meaningful name is known as string. So string is nothing but it is a set of characters. Class, मैंने आपको याद है, last time याद है. To take input character, आप याद है कौन सा फॉर्मेट स्पेसिफाई करते हैं? परसेंट सी. क्लास यू रिमेंबर टू टेक कैरेक्टर परसेंट सी फॉर टू टेक इनपुट कैरेक्टर. आप याद है कौन सा फॉर्मेट स्पेसिफाई करते हैं? परसेंट सी. क्लास यू रिमेंबर टू टेक इनपुट कैरेक्टर टू यूज परसेंट सी फॉर्मेट स्पेसिफायर. बट इन केस ऑफ दिस स्ट्रिंग यू हैव टू यूज परसेंट एस स्मॉल एस परसेंट स्मॉल एस. दिस इज द फॉर्मेट स्पेसिफायर यू हैव टू यूज to take this string as input. मैं समझाऊंगा ये कैसे होगा, परसेंट एस कब यूज करना है कब नहीं करना है, इसमें भी एक क्लॉज है वो समझाऊंगा. क्योंकि स्कैनअप के टाइम आपको प्रॉब्लम आएगी इनपुट स्ट्रिंग लेते समय, तो बताऊंगा क्या प्रॉब्लम है. ठीक है, सो ये क्लियर हो गया. दिस आर द कैरेक्टर्स, वेन वी टेक दिस कैरेक्टर्स टूगेदर एट अ सिंगल पॉइंट इट इज नोन एज स्ट्रिंग. टू टेक कैरेक्टर एज इनपुट वी हैव टू यूज परसेंट सी फॉर इट स्पेसिफायर एंड फॉर द स्ट्रिंग यू हैव टू यूज परसेंट एस to take string as an input. So this is the forward specifier for a string and this is a forward specifier for the character. So string is a meaningful name of the character array. Abhi maine bataya kuch der pehle. Strings are used to make a program more readable and it will also make the program more understandable. Ye kaise hoga aapko samajh aayega. Like ye humne pehle dekha tha, suppose you have I am creating an array like character name 10. So size kitna hai class, array ki size kitni hai? Class array ki size kitni hai? 10 bytes. Right. So, आप यहाँ पे देखो, but I am initializing only 4 bytes. B I T slash 0. What is this character? ये हम क्या बोलते हैं? मैंने बताया था आपको. क्या बोलते हैं? Null character. बोलते हैं या फिर उसको बोलते हैं terminating character. हाँ. तो आपको नाम से समझ आ रहा होगा. Null मतलब इसको की meaning नहीं है. ठीक है. दूसरी चीज जो हमने बताया, terminating character means it tells the compiler that your string has been terminated. इसको बोलते हैं terminating character. इसका नाम समझ आ रहा होगा. ये compiler को बताता है कि string जो आपने input लिया है, character आपने input लिया है, वो यहाँ इसके आगे नहीं है. So this terminates the whole input. तो आपने देखो bit slash zero. तो बाकी जगह क्या होगा? initialize होगा slash, याद है slash zero बताया था आपको null character से. बाकी जगह यहाँ पर भी null आ जाएगा, slash zero, slash zero, slash zero, सभी जगह slash zero से होगा initialize. Class ये मैंने समझाया था पहले already. ये clear है सबको? क्लियर है? यस सर. यस सर. यस सर. दिस इज कैरेक्टर वाइज इनिशियलाइजेशन. मैंने इनिशियलाइज जो किया आपके एरे को वो कैरेक्टर वाइज इनिशियलाइज किया, बट आप चाहो तो स्ट्रिंग वाइज भी इनिशियलाइज कर सकते हो. लाइक सेम एग्जांपल देखो, सेम चीज. यहाँ पे मैंने कैरेक्टर लिया सिंगल, बिकॉज कैरेक्टर जो आप जब भी इनिशियलाइज करोगे आप सिंगल कोट से इनिशियलाइज करोगे. देखो मैंने सिंगल कोट यूज किया, बट इन केस ऑफ स्ट्रिंग यू हैव टू यूज डबल कोट्स. यू हैव टू यूज डबल कोट्स. जहां पर भी आपको आपको डबल कोट्स दिखे समझ जाना कि वो स्ट्रिंग है. इमेजिन करो यहाँ पे लिखा मैंने वन और मैंने यहाँ पे ले लिया बेटा डबल कोट्स. अब ये बताओ वन जो है अभी नंबर है कि अभी स्ट्रिंग हो गया? स्ट्रिंग हो गया.
रखना, बिकॉज मैंने बताया था कैरेक्टर क्या होते हैं क्लास, कैरेक्टर जिसकी आस्काई वैल्यू होती है, तो वन की भी तो आस्काई वैल्यू है, वन की आस्काई वैल्यू होती है शायद 49, याद है क्लास, वन की आस्काई वैल्यू 49, अगर जिसकी आस्काई वैल्यू है मतलब वो कैरेक्टर है, इफ आई मीन क्लोजिंग इन टू डबल कोट्स तो क्या हो जाएगा क्लास, वो एक स्ट्रिंग की तरह काम करेगा, जैसे आपने लिखा 0 1 2 या लिखो 5 0 1 2, आप इसको डबल कोट्स कर दो, इट बिकम्स स्ट्रिंग, तो डोंट गेट कंफ्यूज्ड कि नंबर भी क्या स्ट्रिंग हो सकते हैं, यस इफ आई एनक्लोज्ड इन डबल कोट्स वो भी आपके स्ट्रिंग की तरह आपको यूज कब कर सकते हो। तो यहाँ पे ध्यान दो, मैंने यहाँ पे एक एरे ले लिया और इनिशियलाइज किया स्ट्रिंग वाइज, तो बेटा यहाँ पे क्या होगा, बी आई टी, तो फर्स्ट कैरेक्टर विल बी स्टोर्ड एट द फर्स्ट लोकेशन, जीरो लोकेशन, देखो नेम आपका, आपका एरे का नाम क्या है, नेम है, तो नेम 0, नेम 1, नेम 2, अप टू नेम 9 तक जाएगा, द फर्स्ट बी, द फर्स्ट कैरेक्टर विल बी स्टोर्ड एट लोकेशन, द फर्स्ट एड्रेस लोकेशन, या 101 क्या है क्लास, मैं फिर से रिपीट करूं, क्या कहलाते हैं इसको, हम क्या बोलते बेस हैं, वैल्यू, बेस वैल्यू नहीं बेस बोला, वैल्यू बेस एड्रेस, वैल्यू नहीं सब बोलना, एक हाँ एड्रेस, बेस एड्रेस, वैल्यू इज डिफरेंट बेटा, एड्रेस इज डिफरेंट, ठीक यस है, सर, बोथ आर वेरी डिफरेंट टर्मिनोलॉजी, जब आप पॉइंटर पढ़ोगे तो आपको दोनों अलग अलग चीजें मैं आपको समझाऊंगा, तो डोंट कॉल इट वैल्यू, इट इज एन एड्रेस, यस सर, ओके ओके, सो दिस इज द बेस एड्रेस, द फर्स्ट एड्रेस ऑफ एन एरे इज नोन एज बेस एड्रेस, द बी विल बी स्टोर्ड इन फर्स्ट लोकेशन, आई नेक्स्ट लोकेशन, टी नेक्स्ट लोकेशन, एंड रेस्ट ऑफ द एरे विल बी इनिशियलाइज्ड विद टर्मिनेटिंग कैरेक्टर और नल कैरेक्टर, ये मैंने आपको पहले समझा चुका, इसमें कोई डाउट है सबको क्लास, कोई डाउट है नो क्लास, कोई सर। डाउट, ओके, सो विल मूव टू द स्ट्रिंग फंक्शन, वी हैव नंबर ऑफ स्ट्रिंग फंक्शन, बट आई एम टेकिंग सम इम्पोर्टेंट स्ट्रिंग फंक्शंस, तो मैं सॉरी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रिंग फंक्शन जो एग्जामिनेशन में पूछ सकते हैं या पूछे जाते हैं, आई एम कवरिंग दो स्ट्रिंग फंक्शंस, इफ यू वांट अनदर फंक्शन आई कैन डेफिनेटली विल कवर दोस फंक्शंस, सो फॉर दिस स्ट्रिंग फंक्शन यू हैव टू यूज स्ट्रिंग डॉट एच हेडर फाइल, स्ट्रिंग डॉट एच हेडर फाइल मैंने आपको कल दिखाया भी था, याद है क्लास, रिमेम्बर स्ट्रिंग डॉट यस एच सर, हेडर फाइल, यस सर, हाँ, सो वेन एवर यू टेक एनी काइंड ऑफ दिस स्ट्रिंग फंक्शंस यू हैव टू इंक्लूड दिस हेडर फाइल, बिकॉज दिस फंक्शंस आर डिक्लेयर्ड एंड सॉरी दिस फंक्शंस आर डिफाइंड इनसाइड दिस हेडर फाइल, सो वेन एवर यू यूज दिस फंक्शन यू हैव टू इंक्लूड दिस हेडर फाइल स्ट्रिंग डॉट एच स्मॉल एस स्ट्रिंग डॉट एच हेडर फाइल, सो द फर्स्ट फंक्शन वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट एस टी आर एल एन, बेटा सभी स्मॉल कैरेक्टर में, ठीक है, कोई कैपिटल नहीं ध्यान रखना, एस टी आर एल एन, तो ही एस टी आर का मतलब क्या होता है क्लास, समझ आ रहा है क्या, एस टी आर मीन्स स्ट्रिंग एस टी आर स्ट्रिंग, एंड एन एलियन मतलब लेंथ, तो नाम से लेंथ, समझ आता होगा, तो दिस इज द फंक्शन, दिस इज अ प्री डिफाइंड फंक्शन और लाइब्रेरी फंक्शन विच इज ऑलरेडी बीन डिफाइंड, इसका मतलब इसका काम क्या होता है, इट इज यूज टू टेल द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग, ये आपको लेंथ जो है किसी स्ट्रिंग का वो काउंट करके दिखाएगा, कि सपोज मैंने इनपुट ले लिया अमित, तो ये जो फंक्शन में जब मैं इस स्ट्रिंग को पास करूंगा ये मुझे बताएगा लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग इज, लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग इज 4, सिंपल, ठीक है सर, इसका यूज कहाँ पे होगा, आपको बहुत सारे प्रॉब्लम आएंगे जहां पे आपको स्ट्रिंग का लेंथ फाइंड आउट करना पड़ेगा, बताऊंगा, सेकंड आपका है एस टी आर सी ए टी कॉन्किटिनेशन, सी ए टी का फुल फॉर्म क्या है क्लास, कॉन्किटिनेशन, कॉन कॉन्किटिनेशन स्ट्रिंग कॉन्किटिनेशन, अच्छा अभी मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, जैसे कि मैंने किया 5 प्लस 6, ये ऐड होंगे कि कॉन्किटिनेट होंगे क्लास, ऐड होंगे हाँ ये ऐड होंगे बेटा, मैं दोनों को कॉन्किटिनेट नहीं कर सकता ध्यान रखना, लेकिन जब मैं बात करता हूं सपोज यहां पे लिखा मैंने बी आई टी और एक मैंने किया आर रायपुर, आर पी आर बी आई टी रायपुर, तो ये जो दो स्ट्रिंग है आपके हम इसको कॉन्किटिनेट कर सकते, इसको हम ऐड नहीं कर सकते, जब आप चाहते हो कि दोनों स्ट्रिंग को मैं एक साथ अटैच करूं तो आप क्या कर यूज करोगे एस टी आर सी ए टी, तो दो स्ट्रिंग को जब कॉन्किटिनेट करना चाहते हो देन आप क्या यूज करोगे एस टी आर सी ए टी कॉन्किटिनेशन, मैं समझाऊंगा वन बाय वन, ठीक है, नेक्स्ट आपका स्ट्रिंग कॉपी, जब भी आप किसी एक एरे से स्ट्रिंग को दूसरे एरे में कॉपी करना चाहते हो आप ये यूज करोगे स्ट्रिंग कंपैरिजन, जैसे यहां पर लिखा मैंने बी आई टी एक लिखा आपका एन आई टी, तो ये जो स्ट्रिंग कंपैरिजन क्या करता है क्लास, ये दोनों स्ट्रिंग को कंपेयर करके दिखाएगा कि आर दे सेम और नॉट, क्लास आर दे सेम और नॉट, नो सर, नो सर, हाँ तो ये सर, बताएगा कि आर डिफरेंट, अच्छा एक क्वेश्चन आपको देता हूँ,
सो मैंने लिखा यहाँ पे BIT कैपिटल लिखा और स्मॉल भी लिखा मैंने BIT. तो क्लास आर दे सेम? नो नो सर, सर. नो नो सर. सर, बट प्रोनाउंसिएशन इज सेम, स्पेलिंग इज सेम. बट आप जब चाहती हो कि यार, जब कई बार ऐसी कंडीशन आएगी कि आपको अपर केस या लोअर केस उसको इग्नोर करना पड़ेगा, तो दिस आई डिनोट्स द इग्नोरेंस. इग्नोर, केस को इग्नोर करता है. तो जब आप कई बार होता है ना कि मुझे कंपैरिजन करना दो स्ट्रिंग को. देखो यहाँ पे BIT एंड NIT बोथ आर टोटल डिफरेंट, टू डिफरेंट स्ट्रिंग्स, तो ऑब्वियसली आपका आउटपुट आएगा बोथ आर डिफरेंट. लेकिन यहाँ पे ध्यान दो बेटा, यहाँ पे BIT और यहाँ पर BIT. जब आप चाहते हो कि इसमें स्मॉल केस अपर केस को इग्नोर करूं, तो आप क्या यूज करोगे? STR ICMP या फिर STR CMP I, बोथ आर सेम. क्लास इज इट क्लियर नॉट? क्लियर नॉट? यस यस सर, सर, समझाऊंगा इस पर, पूरा कराऊंगा, ठीक है? एक होता है बेटा STR रिवर्स, REV मतलब रिस्ट्रिंग को रिवर्स करना. जैसे आपने डाल दिया बेटा यहाँ पे अमित, आपने इनपुट किया, तो ये क्या करेगा? आपका आउटपुट देगा रिवर्स करके. तो ये हो जाएगा TIMA, तो आपको ये आउटपुट देगा रिवर्स करने पे. स्ट्रिंग लोअर, आपको अगर मैंने स्ट्रिंग दे दिया, मैंने सपोज अमित कैपिटल लेटर में दिया, आपको आउटपुट क्या देगा? क्लास स्मॉल लेटर में आपको आउटपुट देगा कि सारे जो कैरेक्टर्स को स्मॉल कर देगा. और ये आपको अपर केस, जस्ट वॉइस वर्सा, आपने लोअर में दिया तो उसको अपर में वो कन्वर्ट कर देगा, ठीक है? अभी एक प्रोग्राम हम स्टार्ट करते हैं. क्लास ये थोड़ा फंक्शन समझ आ रहा है मैं जो समझा रहा हूँ? ये हम फंक्शन पढ़ने वाले हैं. इज इट क्लियर टू यस ऑल? सर, बट यस सर, इतना इतना इजी क्वेश्चन नहीं देगा एग्जामिनेशन में कि यार ये फंक्शन यूज करो, सिंपली कन्वर्ट करो. दिस दिस फंक्शन इज गिवन टू हेल्प यू आउट. बट वो क्वेश्चन ऐसा पूछेगा कि राइट अ प्रोग्राम टू फाइंड द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग विदाउट यूजिंग दिस लाइब्रेरी फंक्शन. ये लाइब्रेरी फंक्शन आपको यूज नहीं करना है. और आपको क्या फाइंड आउट करना है? किसी स्ट्रिंग का लेंथ प्लस ऑब्जेक्टिव. क्लियर है? ऑब्जेक्टिव क्लियर है? एक सेकंड. हाँ यस सर. एक सेकंड. द प्रॉब्लम इज, मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन करता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है. प्रॉब्लम ये है कि राइट अ प्रोग्राम टू फाइंड द लेंथ लेंथ ऑफ एन स्ट्रिंग. किसी स्ट्रिंग का आपको लेंथ फाइंड आउट करना है. आपको बोलेगा कि आपको फंक्शन जो पहले से स्ट्रिंग का लेंथ वाला फंक्शन आपको यूज नहीं करना है, विदाउट यूजिंग लाइब्रेरी फंक्शन. कौन सा फंक्शन आपको यूज नहीं करना है क्लास? कौन सा फंक्शन इसके लिए दिया हमको? STR alien, ये आपको यूज नहीं करना है. और आपको फाइंड आउट करना है किसी स्ट्रिंग का लेंथ. अच्छा, आपको मैं सिंपल सा फंडा समझाता हूँ. मुझे बताओ, आपने एक एरे ले लिया, तो एरे किस टाइप का एरे लोगे? एरे किस टाइप का लोगे? कैरेक्टर वेरी सब गुड. मैंने कैरेक्टर आ रहे कैरेक्टर ले लिया. सपोज कैरेक्टर एरे में स्मॉल नेम ले लिया मैंने, नेम, क्योंकि आपको सपोज, या स्ट्रिंग ले लो जैसा आपको लगे. चलो नेम ले लेते हैं ताकि थोड़ा सा नेम ठीक लग रहा है. नेम लिया मैंने, साइज दिया 10. अच्छा, अभी मुझे इनपुट लेना है उसमें. एक काम करता हूँ, मैं पहले इनपुट लेना सिखाता हूँ पहले आपको. एक सेकंड. हाँ, इनपुट कैसे लोगे इसमें और दोनों में क्या डिफरेंस है, एक मेथड मुझे बताना था. अचानक से याद आया. चलो क्लास मुझे आप हेल्प करो. पहले आप क्या लिखते हैं क्लास, स्टार्ट क्या करते हैं? हैश इनक्लूड STD. इडिया हाँ, अब यहाँ पे हो गया वॉइड मेन. ओके, यहाँ पे लिखते हैं हम लोग, मुझे कैरेक्टर एरे चाहिए. कैरेक्टर मैंने नेम ले लिया, साइज ले लो 10. ओके, अभी मैंने समझाया था आपको, जब भी आप, सपोज मैं स्ट्रिंग वाइज इनपुट लेता हूँ, तो यहाँ पे ले लो प्रिंट एफ. प्रिंट एफ यहाँ पे लिख लो, प्लीज एंटर योर नेम. मैं सब नेम लेता हूँ आपको, ठीक है? अभी क्या क्या बताया ना, स्कैन एफ क्या करेंगे हम लोग, क्या यूज करेंगे? मुझे स्ट्रिंग इनपुट लेना, क्या करेंगे? परसेंट परसेंट एस. और एक चीज आपको बताना था, सपोज यहाँ पे लेता हूँ एड्रेस ऑफ मेरे एरे का नेम क्या है क्लास? नेम. मैं एक चीज और समझाऊंगा, एक चीज और है. हाँ, अभी मैं आज पे आऊंगा, ठीक है? मैं नेम इनपुट ले लिया. ओके, अब मैं प्रिंट करके देखता हूँ, जो आपने इनपुट लिया इज इट कमिंग करेक्टली और नॉट, ठीक है? स्लैश एन ले लो ताकि नया लाइन से आ जाए. स्लैश एन, यू हैव एंटर्ड परसेंट एस, ठीक है? इसमें प्रिंट करा लियो. और कहाँ से प्रिंट करेंगे? नेम की वैल्यू है ना, देखते हैं एक बार. गेट एस की जरूरत नहीं है. क्या लिखा है? सर, हेडर फाइल इंक्लूड नहीं है. करेंगे.
नहीं, हेडर फाइल इंक्लूड नहीं करेंगे बिकॉज मैं आप लाइब्रेरी फंक्शन यूज नहीं करो ना बेटा। अच्छा यस है हाँ ठीक। यूज करो तब आप इंक्लूड करना। जब मैं लाइब्रेरी फंक्शन बताया ना, वेन एवर यू यूज दोस लाइब्रेरी फंक्शन देन यू हैव टू इंक्लूड द हेडर फाइल, अदरवाइज डोंट, इट इज नॉट रिक्वायर्ड। ठीक है, वो मेरे से गलती हुई थी यहाँ पे, अभी नो एरर। ठीक है, मैं आपको एक चीज आपको शो करना चाह रहा हूँ, वो बस आप ध्यान से समझना। ठीक है, क्लास क्या लिखा मैंने, प्लीज एंटर योर नेम, मैंने सब डाल दिया अमित, आप लिखा यू हैव एंटर्ड अमित, अभी तक करेक्ट आउटपुट आ रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज और मैं वो फिर से रन करके दिखाता हूँ आपको, मैंने लिखा अमित स्पेस सिंह, चलेगा? आउटपुट देखो क्या दिखा रहा है, प्लस आउटपुट क्या दिखा रहा है। अमित दिखा रहा सर बस। अमित तो यहाँ पे वो क्या रहा है, प्लस समझ आ रहा है? देखो स्कैनफ फंक्शन में ड्रॉबैक है, स्कैनफ फंक्शन जब मैं स्ट्रिंग के साथ यूज करता हूँ, ये ड्रॉबैक है कि अगर मैं किसी स्ट्रिंग में अगर स्पेस आता है तो उसको क्या करता है, उसको डिस्कार्ड करता है स्पेस के बाद, ये ड्रॉबैक है स्कैनफ फंक्शन का। प्लस समझ आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? प्लस यस सर यस सर इसका एक सॉल्यूशन है मेरे पास, इसका सॉल्यूशन है मेरे पास, एक मेथड है, मेथड नेम इज गेट एस। क्या नाम है क्लास? गेट एस। और यहाँ पे सिंपली आप पास कर दो एरे का नेम जहाँ पे आपको इनपुट लेना है, और यहाँ पे आप प्रिंट करा सकते हो सिंपल। देखो ये रन करा के देखते हैं, रन कराओ अमित स्पेस सिंह, क्लास अभी आया, क्लास करेक्ट आउटपुट आ रहा है। यस यस सर तो मैं आपको ये समझा रहा हूं कि जब आप स्ट्रिंग की बात करते हो तो स्कैनफ यूज मत करना, क्या यूज करोगे क्लास? गेट स्ट्रिंग। सर ये गेट मतलब क्या होता है, मैं समझा रहा हूँ। जब भी आप देखो, मैं आपको दो चीज समझा रहा हूँ, गेट मतलब होता है रीड करना। हम लैंग्वेज सी में आप या किसी भी लैंग्वेज में आप बात करोगे तो जनरली ये मानते हैं, गेट मतलब क्या क्लास? रीड। और एक होता है पुट मेथड, पुट मतलब होता है राइट। याद रखोगे आप लोग, दो करेक्टर याद रखोगे, क्लास याद रहेगा? यस सर प्लीज रिमेम्बर दिस टू वर्ड्स। ठीक है, गेट मतलब होता है रीड, पुट मतलब राइट। अब मैं बात करता हूँ, सपोज इमेजिन करो मैंने अभी फंक्शन यूज किया ना क्लास गेट एस, गेट एस मतलब क्या होगा, अब मुझे बताओ, एस मतलब स्ट्रिंग, तो क्या मतलब रीड द स्ट्रिंग। हाँ स्ट्रिंग इसलिए, और एक होता है बेटा पुट एस, पुट एस मतलब क्या होगा, समझ आ रहा है क्या होगा? राइट राइट द स्ट्रिंग right. ये आप लोग प्लीज याद रखना। ठीक है, तो सर एक पुट एस मेथड होता है, यस इसमें भी पुट एस मेथड होता है, कैसे होगा आपको समझा रहा हूँ। देखो यहाँ पे आपने चाहे प्रिंटेड किया ना, क्लास यहाँ तक क्लियर है ना, ये नेम कैसे लिया, चलो इसको कमेंट कर देता हूँ। और यहाँ पे आपने लिखे पुट एस, यहाँ पे आप किसको पुट करना है, राइट किसको करना है, नेम को, सिंपल। अभी क्लियर हो रहा है क्या, कोड दिख रहा है आपको, साइज ठीक है कोड की? यस सर तो अभी यहाँ पे देखो मैं इसको, एक सेकंड, हाँ अभी इसको कंपाइल करता हूँ, नो एरर। तो ये सर ये मेथड कहाँ पर, ये इसके अंदर है stdio.h, और के अंदर है गेट एस पुट एस, याद रखना। इसको कंपाइल करो, मैंने सपोज लिख दिया अमित स्पेस सिंह, तो देखो बेटा क्या दिखा रहा है, अमित सिंह आया, क्लास आया, यस सर लेकिन आप चाहो यस जैसे आपको मैसेज देना था, यहाँ पे मैसेज नहीं दे पाओगे पुट एस में, एक काम कर सकते हैं, एक उसके पहले आप मैसेज दे दो सिंपल सा, प्रिंट एफ, प्रिंट एफ स्लैश एन यू हैव एंटर्ड, ऐसा करके आप मैसेज दे दो यू हैव एंटर्ड, सिंपल। उसके आगे पुट एस लगा दो, पुट एस टू राइट द स्ट्रिंग, गेट एस टू रीड द स्ट्रिंग, आ गया यू हैव एंटर्ड अमित सिंह। क्लास इज इट क्लियर और नॉट? यस सर यस स्कैनफ में ड्रॉबैक क्या है बेटा, स्कैनफ में ड्रॉबैक ये है कि जब हम स्ट्रिंग इनपुट देते हैं, जो भी स्पेस के बाद उस स्ट्रिंग को डिस्कार्ड कर देता है, उसको रीड नहीं करता है, तो सॉल्यूशन इज गेट एस। तो जब भी गेट एस मतलब क्या होगा, रीड द स्ट्रिंग, आप जब सिंपली आप उसको एरे का नाम। अच्छा क्लास यहाँ पे मैंने यहाँ पे एड्रेस साइन पास नहीं किया है, एड्रेस साइन पास नहीं किया, सो व्हाट इज द मीनिंग, एक चीज और आपको समझाता हूँ। चलो अभी मैं गेट एस यूज नहीं करता, ठीक है, इसको मैं यूज करता हूँ स्कैनफ को, और यहाँ पे मैं एम परसेंट साइन यहाँ पे यूज नहीं करता, ये वर्क करेगा? नो सर क्या नो लगता है आप लोग को, क्या सर लगता है करेगा नहीं करेगा? नहीं मतलब मैं सिंपल एक स्ट्रिंग इनपुट लूंगा, मैं उसको स्पेस की बात नहीं करूं, क्या ये रीड करेगा?
स्कैनर मतलब स्टोर करेगा लोकेशन पे? नो सर। देखते ने अमित ले लिया, सिंपल, इट्स वर्किंग। यस सर। हाँ गुड, क्यों, कोई बताएगा, कोई बताएगा? नहीं। अच्छा चलो मैं आपको एक चीज बताता हूँ। जब मैं बात करता हूँ एरे के साथ, जब स्कैन अप करते हो एरे के साथ, ये नेम क्या है बेसिकली? एरे ये तो है ना, है ना क्लास, ये एरे है ना? यस सर। क्लास हाँ। यस सर। जब एरे के साथ स्कैन अप करते हो, यू डोंट रिक्वायर द एम्परसेंड साइन, बिकॉज एरे नेम इटसेल्फ टेल्स द एड्रेस। मैं आपको लिख लो यहाँ पे, एरे नेम, एरे का जो नेम होता है ये आपको उसमें बुक में नहीं लिखेगा, प्लीज समझना, ठीक है? इटसेल्फ टेल्स द एड्रेस। लेकिन जब नॉर्मल वेरिएबल की बात करते वहां पे एम्परसेंड साइन जरूरत पड़ेगी, लेकिन जब एरे लेते हो तो वहां पे स्कैनअप में चाहो यहाँ पे आप चाहो पास करो या ना करो, इट डजेंट मैटर। तो यहाँ पे आप चाहो तो एम्परसेंड साइन यूज करो या ना करो। क्लास समझ आ रहा है क्या? समझ आया? यस सर। यस। सो एक चीज आपको मैं हिंट करूंगा, एक चीज आपको सजेस्ट करूंगा, जब भी आप स्ट्रिंग इनपुट लोगे तो क्या यूज करोगे? गेट एस। क्या यूज करोगे बेटा आप लोग? गेट एस। बिकॉज स्कैनर में क्या करता है, जब भी हम डिस्कार्ड करता है, जब भी हम स्पेस आता है किसी नेम के बीच, बिकॉज वो भी तो कैरेक्टर ही है ना, बिकॉज स्पेस भी तो कैरेक्टर ही है ना, उसको काउंट होना चाहिए। तो जब बिकॉज आप जब नेम एंटर करोगे तो ऑब्वियसली नेम और सरनेम की स्पेस दोगे, तो वहां पे स्कैनर में प्रॉब्लम आएगी। तो आप क्या यूज करोगे क्लास? क्या यूज करोगे? गेट एस। तो यहां तक क्लियर है? यहां तक क्लियर है? यस सर। यस सर। कुछ को डाउट नवीन, क्या बताने से बताओ? जब आप स्कैनर यूज करोगे तो आप यहां पे देखो, जब भी मैं स्कैनर यूज करूंगा स्ट्रिंग के साथ, तो अगर मैं स्पेस आए नाम में नवीन स्पेस कुमार, तो सिर्फ नवीन रीड करेगा स्पेस के बाद जितने सब चीज को डिस्कार्ड करता है, उसको रीड नहीं करता स्कैनर। द सॉल्यूशन इज गेट एस। गेट एस क्या करेगा? स्पेस को भी काउंट करता है, ठीक है? एग्जांपल से समझ आ जाएगा। फॉर एग्जांपल, तो एक प्रोग्राम स्टार्ट करें, क्लास स्टार्ट करें, आप लोग हेल्प करोगे? हेल्प करोगे? यस सर। यस। चलिए अपन एक प्रोग्राम देखते हैं, सेम प्रोग्राम देखते हैं। राइट अ प्रोग्राम टू फाइंड द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग विदाउट यूजिंग लाइब्रेरी फंक्शन। क्लियरली लिखा रहेगा कि आपको लाइब्रेरी फंक्शन यूज नहीं करना है। हाँ, अगर आप कुछ नहीं लिखा तो आप यूज कर सकते हो। तो ये मेरा ऑब्जेक्टिव है। तो क्लास मैंने इनपुट लेता हूँ, तो मैं एक एरे ले लेता हूँ। सपोज एक एरे है, एक मैंने एरे लेता हूँ, ठीक है? ओके, साइज लिया 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ये हो जाएगा आपका 10। तो ये बेटा मुझे बताओ, ये पहला क्या होगा, नेम क्या, नेम क्या होगा इसका, इसका नेम क्या होगा? जीरो। नेम जीरो। ओके, इसका साइज थोड़ा कम कर लेता हूँ। नेम जीरो। ओके, ये पहला नेम जीरो होगा। उसके बाद क्या होगा क्लास, इसका नाम क्या होगा? नेम वन। आप लोग पूरा लिखना, ठीक है? आप लोग पूरा लिखना है। नेम टू, मैं भी लिख देता हूँ। नेम थ्री, दिस इज नेम फोर। एक सेकेंड, दिस इज नेम फाइव, नेम सिक्स, नेम सेवन, नेम एट, नेम नाइन। नाइन तक जाएगा ऑब्वियसली। अब मुझे आप लोग बताओ एड्रेस क्या होगा इसका। हैबिट डालो एड्रेस भी लिखने का, ठीक है? वो काम आएगा जब आप लोग पॉइंटर पढ़ोगे। सपोज लोकेशन 100 है, क्लास में जाओ, इसका नेक्स्ट लोकेशन क्या आएगा नवीन? क्या होगा नेक्स्ट लोकेशन? 101, बिकॉज कैरेक्टर साइज 1 होता है। मंजीत नेक्स्ट क्या होगा? 102 लोकेशन, 103 लोकेशन, 104, 105, 106, 107, 108, जगह 109। ये तो सबको क्लियर है यहाँ तक, ठीक है? अब मैंने इनपुट ले लिया, सपोज मैंने इनपुट ले लिया क्लास BIT स्पेस रायपुर, तो यहाँ पे B आएगा, I आएगा और P आएगा, मैंने स्पेस भी लिया है ना, तो यहाँ पे स्पेस आ गया क्लास, क्लियर है ना? अब मैंने ले लिया रायपुर,
आर पी आर लिखते हैं, ठीक है, पूरा नहीं लिखता। अच्छा क्लास यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? वेरी गुड, सब नल हो जाएंगे, है ना, बाकी जगह सब नल हो जाएंगे। अब मुझे आप लोग बताओ मुझे क्या करना है, इस स्ट्रिंग का मुझे लेंथ फाइंड आउट करना है, तो बताओ लूप कितनी बार चलेगा, कोई बताओ? Until character is not equals वेरी to गुड null. बेटा, शाबाश, गुड। तो अपन स्टार्ट कहां से करेंगे, लूप कहां स्टार्ट करेंगे, कहां स्टार्ट करेंगे? जीरो से स्टार्ट, और कब तक जाएगा, जब तक कि नल ना हो जाए। जैसे नल आया आप उसको टर्मिनेट कर दो, कैसे होगा आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। एक काम करते हैं, ये देखो, एक सेकंड, सॉरी, ये देखो मैं एक लूप चलाता हूँ, इसके साइज थोड़ा बढ़ा लेता हूँ, सेकंड, ओके, फॉर मैंने एक लूप लगाया, तो आप एक काम करते हो, आई इक्वल्स टू जीरो स्टार्ट किया, और लूप कब तक चले बेटा यहाँ पे ध्यान दो, मुझे यहाँ पे देखो आर तक जाना है। क्लास प्लीज फोकस, आप यहाँ पे देखो मुझे यहाँ तक, जैसे जैसे ही आपका नल हो गया, जैसे नल हुआ मुझे यहीं पे स्टॉप करनी है। क्लास नल, नल कब आएगा, क्लास नल कब आएगा, ये किसकी नल, एक तो वैल्यू ना, क्लास नल भी तो वैल्यू ना, प्लीज रिस्पॉन्ड। यस सर। तो एक काम करते हैं, ये यहां से स्टार्ट हुआ, तो एक काम करेंगे यहाँ पे लिखे, जब तक कि नेम ऑफ आई डज नॉट इक्वल्स टू, डज नॉट इक्वल, क्योंकि कैरेक्टर है, यहाँ पे क्या आएगा, सिंगल कोट में आप लिखोगे स्लैश जीरो, और यहाँ पे हो जाएगा आई प्लस प्लस। तो जैसे कंप्लीट होगा ये आपने लूप चला लिया, अब आप क्या करोगे, ओपनिंग एंड क्लोजिंग लगा लो, और एक वेरिएबल ले लो, क्या ले लो, काउंट प्लस प्लस, और काउंट को आप स्टार्ट इनिशियलाइज करोगे जीरो से, लूप चलते जाएगा, जैसे आपके वैल्यू खत्म हो इसको प्रिंट करा लो। मैं एक बार एग्जांपल से समझाता हूँ, ठीक है, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। क्लास हाथ मिटा दे और मुझे हेल्प करो, क्लास इसका इनपुट क्या होगा, ऑब्जेक्टिव क्या है आपका, ऑब्जेक्टिव है फाइंड द लेंथ ऑफ, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग विदाउट यूजिंग लाइब्रेरी फंक्शन, विदाउट यूज लाइब्रेरी फंक्शन, ठीक है, विदाउट लाइब्रेरी फंक्शन, लाइब्रेरी फंक्शन। अच्छा क्लास मुझे बताओ इसमें इनपुट क्या होगा, क्लास रिस्पॉन्ड। हाँ कैरेक्टर है या कोई स्ट्रिंग, बहुत करेक्ट, कोई स्ट्रिंग ले लो, ठीक है। अच्छा मुझे इसमें आउटपुट क्या होगा, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग। मंजित आउटपुट क्या होगा, हाँ वेरी गुड, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, उसका मुझे लेंथ निकालना सिंपल। तो ये आपको ये क्लियर होना चाहिए कि व्हाट इज योर इनपुट एंड व्हाट इज योर आउटपुट। तो अच्छा मुझे अब इसलिए स्ट्रिंग लेना है, तो मैं क्या यूज करूंगा, क्लास कैरेक्टर है, तो यहाँ पे लिया मैंने कैरेक्टर, स्ट्रिंग नेम ले लो सपोज नेम, साइज ले लो सपोज 20 बाइट्स, ओके ओके, यहाँ पे देखो, फिर यहाँ पे लिख लो प्रिंट एफ, यहाँ पे प्लीज स्लैश एंड लिख लो, यहाँ पे रिक्वेस्ट करो प्लीज एंटर एनी स्ट्रिंग, कोई स्ट्रिंग ले लो। क्लास यहाँ पे क्या करें, स्कैनएफ करें, गेटेस करें, गेटेस, गेटेस चलेगा जब तक कि नेम ऑफ आई डज नॉट इक्वल्स टू नल एंड आई प्लस प्लस एंड आई प्लस प्लस। अब यहाँ पे क्या करो, काउंट को आप प्लस प्लस करते हो सिंपल, जैसे लूप खत्म होगा आप यहाँ पे प्रिंट करा सकते हो, क्या करा सकते हो, एक सेकंड, हाँ प्रिंट है स्लैश एन एल एन जी लेंथ, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग इज, क्या करें क्लास, परसेंट ही आएगा, कॉमा यहाँ किससे वाली लेना है मुझे, काउंट से, काउंट बस। एक बार देखते हैं कंपाइल करा के क्या दिखा रहा है, एरर दिखा रहा है कहाँ पे, अरे यार सॉरी सॉरी, सेमीकोलन, अभी कंपाइल करो, नो एरर, प्लीज एंटर नेक्स्ट स्ट्रिंग, मैंने सपोज डाल दिया
बीआरटी स्पेस रायपुर. बेटा इसका लेंथ कितना है बताओ. सर 10. बाकी बच्चे, बाकी बच्चे 10. वेरी गुड. इसका स्ट्रिंग इज 10 क्योंकि स्पेस भी काउंट हो रहा है ना क्लास, है ना. यस सर, यस सर, मैं बताऊंगा रन करके. चलो मैं इसको इसको हटाता हूँ कुछ देर के लिए, ठीक है. और मैं स्कैन एफ कर लेता हूँ स्ट्रिंग. स्कैन एफ क्या करें, परसेंट एस स्ट्रिंग को इनपुट करते हैं. यहाँ पे आप चाहो तो क्या लिख सकते हो, नेम लिख सकते हैं सिंपल, है ना. अब देखो रन कराते इसको, रन कराओ, नो एरर. मैंने यहाँ पे लिखा सपोज बी आर टी स्पेस. बेटा इसका लेंथ कितना आएगा, प्लीज डोंट यूज दिस स्कैनर व्हाइल टेकिंग स्ट्रिंग एज इनपुट. अब मैं समझाता हूँ इसका ये मतलब क्या और कैसे इसका टोटल आउटपुट है. एक सेकेंड, वेट मिनट. ओके क्लास, टेल मी हाउ मेनी वेरिएबल्स आर देयर. क्लास टू वेरिएबल टू 22 नॉट टू नॉट थ्री, इट्स 22 बिकॉज 20 वेरिएबल यहां पर है. बिकॉज देखो नेम जीरो इज डिफरेंट, नेम वन इज डिफरेंट, वो भी एक वेरिएबल ही है, समझ रहे हो ना. नेम जीरो एक वेरिएबल है, नेम वन एक वेरिएबल है, नेम टू, ऐसे 20 वेरिएबल यहां पे हो गए. आई एक वेरिएबल है, अकाउंट वेरिएबल है, सर 22 वेरिएबल्स हो गए. क्लास समझ आ रहे हैं, समझ आ रहे ना. एक सेकेंड, हाँ तो ये आपके 20 वेरिएबल्स हो गए, ठीक है. मैं अभी ज्यादा नहीं लेता, मैं सिर्फ थोड़ा समझाने के लिए यूज कर रहा हूँ. ये हो गया, यहाँ पे हो गए. एक सेकेंड, अच्छा ये नेम जीरो है पहला, मैं इसको सिर्फ अभी एन ले रहा हूँ, ठीक है. आपको समझ जाना क्योंकि लिखना पड़ेगा मुझे. ये एन जीरो, नेम जीरो, ये क्या क्लास, ये कौन सा होगा, नेम वन, एन वन, हाँ नेम टू, ये एंड अप एन समझाने के लिए आपको अपर लिखना, ठीक. नेम थ्री ये हो जाएगा आपका, नेम फोर, नेम फाइव, ऐसे कहाँ तक जाएगा तो बताएगा. लास्ट का नेम क्या होगा, ठीक है. लोकेशन आप उसको मैं लिख देता हूँ. मैंने सपोज यहाँ पे ध्यान दो, ये पहले 20 वेरिएबल हो गए, ठीक है. और मेरे पास कौन कौन से वेरिएबल है क्लास, एक वेरिएबल है कौन सा मेरे पास, एक है आपका आई, दूसरा है आपका ये काउंट. अब यहाँ पे ध्यान दो, ये एरे इसलिए साथ में कंटिन्यूअस मेमोरी लोकेशन पे, देखो कोई स्पेस नहीं कहीं पे, ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे होगा बिकॉज ये सिंपल एक डिस्क्रीट वेरिएबल है, अलग अलग वेरिएबल है. तो आप यहाँ पे ध्यान दो, इसका इसका नेम क्या है क्लास, इसका नेम क्या है इस वेरिएबल का, आई है, और ये क्या है आपका क्लास, काउंट. तो ये दोनों अलग अलग वेरिएबल है क्लास, ये आपका एरे वेरिएबल है, ये आपका डिस्क्रीट वेरिएबल है, सिंपल नॉर्मल वेरिएबल है. तो यहाँ पे ध्यान दो, अभी मैंने इसको इनिशियलाइज नहीं किया एरे को, तो यहाँ पे सब क्या होंगे क्लास, यहाँ पे सब क्या है, गार्बेज वैल्यू क्लास. यस सर, यस सर. आईपी क्या, आईपी क्या होगा, आईपी क्या वैल्यू होंगी, सो गार्बेज. और काउंट की वैल्यू कितनी है, रायपुर आर पी आर, आर पी आर ये आपका है एन सिक्स, एन सिक्स हो जाएगा. यहाँ पे क्या होगा क्लास, सेवन क्या हो जाएगा, एन सेवन. यहाँ पे वैल्यू क्या, एन सेवन की वैल्यू कितनी होगी, नल होगा, लास्ट 90 तक जाएगा नल. और यहाँ पे भी गार्बेज वैल्यू है. तो यहाँ तक क्लियर है क्लास, यहाँ तक क्लियर है, क्लियर है.
ओके अब यहाँ पे ध्यान दो बेटा, मैंने एक लूप लगाया फॉर आई इक्वल्स टू जीरो, आई की वैल्यू कितनी हो गई जीरो. अब यहाँ पे देखो नेम ऑफ जीरो, व्हाट इज नेम ऑफ जीरो, व्हाट इज नेम ऑफ जीरो, बी. नेम ऑफ जीरो इज बी. बी डज नॉट इक्वल्स टू नल, कंडीशन ट्रू और फॉल्स? सर ट्रू. ट्रू सर. हमारा आएगा काउंट को इनिशियलाइज कर देगा, इंक्रीमेंट कर देगा. तो पहले जीरो तक काउंट, इट गेट्स इंक्रीमेंटेड एंड द वैल्यू विल बी, वैल्यू विल बी वन. आगे क्या होगा, i प्लस प्लस, नाउ i बिकम्स, नाउ i बिकम्स वन वन वन. देन आफ्टर दैट नेम वन, नेम वन इज i, डज नॉट इक्वल्स टू नल, कंडीशन इज ट्रू. अंदर आ जाओ, काउंट इंक्रीमेंटेड, तो काउंट कितना हो गया क्लास अभी इस बार, टू. i प्लस प्लस, i बिकम्स टू. नेम ऑफ टू, नेम ऑफ टू इज t, डज नॉट इक्वल्स टू नल, कंडीशन इज ट्रू. अंदर आ जाओ, काउंट बढ़ गया आपका, यहाँ पे हो जाएगा थ्री. I plus plus, now I becomes 3. Name of 3, name of 3 क्या है, plus space, space है, does not equals to null, condition true है obviously. तो count plus plus, count कितना हो गया इस बार आपका यहाँ पे 4. I plus plus, I हो गया आपका इस बार आपका 4. 4, name of 4, name of 4 कितना है class, r. r does not equals to null, condition is true. Count plus plus, now count becomes 5. उसको जाएगा आई प्लस प्लस, नाउ आई बिकम्स फाइव. नेम ऑफ आई, नेम ऑफ आई क्या होगा, नेम ऑफ फाइव, नेम ऑफ फाइव क्या क्लास, पी. प्लीज रिस्पॉन्ड, नेम ऑफ फाइव पी. पी डज नॉट इक्वल्स टू नल, कंडीशन ट्रू है. काउंट हो गया आपका इस बार आपका आएगा, काउंट क्या हो गया आपका, सॉरी हाँ काउंट हो जाएगा आपका सिक्स. आई प्लस प्लस, आई बिकम्स सिक्स. नेम ऑफ आई, नेम ऑफ आई या नेम ऑफ सिक्स, नेम ऑफ सिक्स क्या है बेटा, आर. Does not equal to null, condition true है. Count हो गया आपका 7. I plus plus, I becomes 7. Name of 7, name of 7 क्या class? Null. Null does not equal to null, condition true or false? False. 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 बाहर आ जाए, loop terminate हो गया और मैंने यहाँ पे print करा, किसको print करा लिया? Count की value. Count की value कितना आपका? 7. 7. 3, आपका 4, 5, 6 और 7. क्लियर है क्लास, क्लियर है? यस सर. यस सर. कोई डाउट है? कोई डाउट है? अब जब आप थोड़ा, जब इंटेलिजेंट होते आओगे मैं, जब आप थोड़ा और थोड़ा सा आपको समझ आना चालू हो जाएगा है ना, तो डायरेक्टली इसको एम्प्टी कर दो, इसको कुछ लिखो मत, और यहाँ पे क्या करो, आई की वैल्यू को प्रिंट करा सकते हो, क्योंकि आई की वैल्यू तो उतनी ही आ रही है ना. समझ आ रहा है क्या? यस सर. यस है ना. आप थोड़ा स्मार्ट, जब आप थोड़ा और बन जाओ ना थोड़ा सा, अभी आप लोग हो सभी बच्चे स्मार्ट हो, बस थोड़ा सा और आप थोड़ा कंफर्टेबल हो जाओ तब की बात करो, तो इसको हटा सकते हो है ना. आप चाहो तो यहीं पे इसको सेमीकोलन लगा दो. ये सर आप क्या कर रहे हो, समझ आ रहे है क्या? एक सेकेंड. आ गया समझ क्लास? क्लास मुझे लूप को देखो, मैंने यहाँ पे ये पे सेमीकोलन लगा दिया ना, तो एरर नहीं है ये. समटाइम्स इट इज रिक्वायर्ड टू पुट सेमीकोलन आफ्टर लूप. जब आपको, मुझे देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, मुझे काउंट को बार बार यूज नहीं करना है, बिकॉज ये तो लॉजिक आपको समझ आ गया ना यार. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे देखो जब आई की वैल्यू 7 है वही तो काउंट की वैल्यू आ रही है. तो जब थोड़ा सा प्रोग्रामिंग में स्मार्ट होते जाओगे तो आपको लगेगा यार ये वेरिएबल की जरूरत नहीं है, मैं 2 बाइट्स क्यों ऑक्यूपाई, इसकी जरूरत ही नहीं क्लास. जब एक टाइम आएगा जब स्मार्ट प्रोग्रामर बनोगे ना, तो वहां पे क्या होता है कि जितना आप मेमोरी सेव कर पाओ जितना टाइम कम है एग्जीक्यूशन, ऑब्वियसली बेटा इसको स्टोर करने में कंपाइलर को काम लगेगा, इसको काउंट करने में बार बार इंक्रीमेंट लगेगा, बिकॉज आई भी तो इंक्रीमेंट हो रहा है बार बार. तो मैं यहाँ पे क्यों बार बार उस चीज को, आप एक पढ़ोगे कॉम्प्लेक्सिटी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, ये टेक्निकल टर्म्स आप यूज करोगे प्रोग्रामिंग में, तो वहां पे जितना आप कम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यूज करो, जितना स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी यूज करो, उसके आपके लिए वो आप बेस्ट प्रोग्रामर कहलाओगे. क्लास समझ आ रहा है क्या? तो मैंने कुछ नहीं किया बेटा, यहाँ पे सेमीकोलन ला दिया, मुझे लूप को चलाने, ऑटोमेटिक लूप चलेगा और आई इंक्रीमेंट आपका आई आई के लिए 7 हो जाएगी, उसमें प्रिंट करा लिया, मुझे इटरेट करना ही नहीं है लूप को, आप एक सेमीकोलन लगा दो. अब सिंपल देखो कुछ यहाँ पे काउंट की जरूरत नहीं पड़ी मुझे, फिर तो आपका 2 स्पेस 2 बाइट्स आपका सेव हो रहा है, प्लस ये जो एग्जीक्यूशन जो टाइम बच रहा है 7 टाइम्स एग्जीक्यूट हो रहा है बार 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 बार, तो मेरा ये सीपीयू का कंप्यूटेशन टाइम बच रहा है. आपको पता है, आप लोग आगे पढ़ोगे ऑपरेटिंग सिस्टम में सीपीयू शेड्यूलिंग,
तो सिपिसोडियम क्या होता है, हर एक प्रोसेस को एक अपना खुद का एक शेड्यूल मिलता है, उस शेड्यूल में आपको टास्क को कंप्लीट करना रहता है। अगर आपकी टास्क ज्यादा लंबी है तो आपको वेट करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम लगेगा को नेक्स्ट प्रोसेस को टाइम देने उसके बाद। तो वो आप जब पढ़ोगे सिपिसोडियम तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा हर एक चीज का, एक आपको ध्यान रखना पड़ेगा स्पेस का और आपको वेरिएबल का टाइम का। आई होप ये क्लियर हो रहा है पहला प्रोग्राम। यस सर। ये प्रोग्राम और देखिए क्या, देखो ये प्रोग्राम क्लास। यस सर। चलो मैं आपको एक काम करता हूँ, मुझे आप लोग हेल्प करो, लॉजिक अप लगाना ठीक है। मुझे स्ट्रिंग को रिवर्स करना है। स्ट्रिंग को क्या रिवर्स करना है क्लास, स्ट्रिंग को मुझे क्या करना है, रिवर्स करना है। मतलब जैसे आपने लिखा ना बी आई टी स्पेस आर पी आर, आउटपुट आना चाहिए आर पी आर स्पेस टी आई बी, ऐसा आना चाहिए। कोई बताएगा कैसे करें? आपका लूप कहां से स्टार्ट हो रहा है बताओ मुझे। आप लूप जो स्टार्ट करोगे फॉर लूप, मुझे कहां से स्टार्ट करना है? जीरो से तो सेवन से स्टार्ट करेंगे। अच्छा। अगर हाँ हाँ तो सेवन कैसे मिलेगा? हाँ गुड बेटा शाबाश, क्योंकि बेटा रिवर्स करना ना मुझे, तो ऑब्वियसली मुझे इस लोकेशन से स्टार्ट करना है, सिक्स लोकेशन से। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? लॉजिक लगाना स्टार्ट करो। yes, sir. आपको यहाँ मुझे आर चाहिए पहले, तो आर कैसे मिलेगा ये सिक्स लोकेशन पे, ये सिक्स कैसे मिलेगा, ये सिक्स कैसे मिलेगा? निकाल के। वेरी गुड शाबाश बेटा, आपको लेंथ निकालना पड़ेगा पहले। स्ट्रिंग का लेंथ कितना आ रहा है क्लास, स्ट्रिंग का लेंथ कितना है? सेवन। सेवन काम करूँ क्या, काउंट -1 -1 क्योंकि मुझे एक कम से स्टार्ट करना है क्लास। यस सर। यस सर। ये आपको चेक करनी है पहली चीज ठीक है, और आपको क्या करना है आगे, लूप कब तक चलाना है, लूप कब तक चलाना है? जब तक कि आई की वैल्यू बड़ी है या बराबर है जीरो, क्या है कि नहीं? और यहाँ प्लस होगा कि आई माइनस माइनस माइनस। वेरी गुड, यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे करा लिया ये। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं प्रिंट एफ। अच्छा क्लास एक चीज बताओ, यहाँ मैं कैरेक्टर वाइज प्रिंट कराऊंगा कि स्ट्रिंग वाइज प्रिंट करा रहा हूँ? स्ट्रिंग वाइज। नहीं ना बेटा, एक बार में आर चाहिए फिर पी चाहिए, आर है ना, नहीं आ रहा समझ? कैरेक्टर वाइज। एक बार मुझे एक कैरेक्टर देखना है तो परसेंट सी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा परसेंट सी हो जाएगा कॉमा नेम ऑफ आई, सिंपल। नहीं आ रहा समझ? क्या नहीं आया क्लास समझ? नो सर। ओके चलो मैं एक बार मैं बता के दिखाता हूँ आपको ठीक है, एक सेकंड। अच्छा क्लास यहाँ पे काउंट की जरूरत पड़ेगी क्या? चलो मैं इसको सिंपल फंडा यूज करता हूँ, काउंट लेते हैं। काउंट आपको हो गया, प्लीज एंटर नंबर। काउंट के लिए आपको जरूरत पड़ेगी ना, ये काउंट निकालना पड़ेगा ना? यस सर। ये मैंने काउंट निकाल लिया, यहाँ तक तो आपको करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। मुझे यहाँ पे इसको लेंथ प्रिंट नहीं करना, तो इसलिए उसको हटा देता हूँ ठीक है। अब मुझे काउंट हो गया, आप चाहो तो यहाँ पे प्रिंट करा सकते हो। आपका लूप जो चलेगा फॉर आई इक्वल्स टू काउंट -1, जो कुछ देर पहले बताया, जब तक कि i की वैल्यू बड़ी है या बराबर है जीरो के, और i माइनस माइनस यहाँ पे प्रिंट करा लो, प्रिंट है परसेंट सी। हाँ और यहाँ पे आपको एक बार मैं कैरेक्टर प्रिंट करता हूँ नेम ऑफ i। वेरी गुड, एक बार रन करके देखते हैं ठीक है, मे बी कुछ करेक्शंस आ जाए। ओके नो एरर, यहाँ पे लिखा मैंने अमित, आ गया क्लास रिवर्स आ गया? यस सर। यस सर। प्रॉपर मैसेज डालो यहाँ पे है ना, कैसे मैसेज डालोगे, लूप स्टार्ट करने पहले यहाँ पे मैसेज डाल दो क्या, प्रिंट एफ स्लैश एन रिवर्स ऑफ स्ट्रिंग इज, ऐसा लिख दो ठीक है। अभी थोड़ा सा इसको कंपाइल करो, रन करो, मैंने सब डाल दिया बी आई टी, तो रिवर्स ऑफ स्ट्रिंग इज टी आई बी। क्लास समझ आ रहा है क्या? यस सर। अभी काम करो। यस सर। है ना, मैं इसको एक बार इसको स्क्रीन लेता हूं, स्क्रीनशॉट लेता हूं इसका।
ये पूरा का पूरा हट जाएगा स्क्रीन यार, एक से ना स्क्रीनशॉट कैसे लें। ये मेरा कोड हो गया, ठीक है मैं आ लेता हूँ कोड को सैंपल करने के लिए, स्पेस मिल जाएगा। ये मुझे फिर से लिखना पड़ रहा है यार। मैं सिंपल से लेता हूँ, ठीक है BRT ले रहा हूँ। एक सेकेंड, मैंने नेम जीरो, उसको नेम काउंट करना ठीक है आप लोग, एन नहीं काउंट करना, वो मैंने शॉर्टकट में लिख रहा हूँ। क्लास चलेगा ना? यस सर। हाँ आप लोग प्लीज को एन नहीं काउंट करना बिकॉज वो मैंने शॉर्टकट में लिखना है, इसलिए मैं एन लिख रहा हूँ। ये हो जाएगा आपका एन ऑफ फोर, एन ऑफ फाइव। बेटा कहाँ तक जाएगा क्लास, कहाँ तक जाएगा? कहाँ तक जाएगा? 19। हाँ नेम ऑफ 19 तक जाएगा। ओके ओके ये मेरा हो गया। नेक्स्ट वेरिएबल आपके पास, एक वेरिएबल आपका आई, वेरिएबल आपका आई, एक वेरिएबल आपका काउंट। काउंट है आपका, ये आपका वेरिएबल हो गया आई, दिस इज काउंट। ओके क्लास मुझे बताओ प्लीज एंटर स्ट्रिंग, सिंपल से स्ट्रिंग ले लेता हूँ, BIT ले लूँ चलेगा? जल्दी मेरा सॉल्व हो जाएगा है ना BIT। क्लास यहाँ पे क्या हो जाएगा क्लास? नल करेक्टर। हाँ नल करेक्टर, ये पूरा का पूरा नल करेक्टर हो जाएगा 19 तक पूरा का पूरा, ठीक है। आप यहाँ पे देखो मैंने आई की वैल्यू आपको हो जाएगा जीरो, अभी काउंट है ना यहाँ पे, काउंट काउंट कितना होगा क्लास? ये तो यहाँ तक तो क्लियर है ना, मतलब मैंने अभी कुछ देर पहले समझाया था, यहाँ तक क्लियर है? यस सर। काउंट कितना होगा, काउंट कितना आएगा इसमें? 3 0 0। अरे बेटा काउंट 3 आएगा ना यहाँ तक में, BIT लिया मैंने सर। ओके तो यहाँ पे, यहाँ तो मैंने ऑलरेडी पिछले प्रोग्राम में समझाया, यहाँ पे देखो रिवर्स ऑफ द स्ट्रिंग प्रिंट हो गया। यहाँ पे देखो बेटा आई की वैल्यू कितनी होगी, काउंट माइनस वन, आई कितना है? टू। काउंट कितना आपका? थ्री माइनस वन कितना होगा आई की वैल्यू? टू। टू इज ग्रेटर देन जीरो कंडीशन ट्रू और फॉल्स? ट्रू कंडीशन। ट्रू तो क्या प्रिंट करेगा? नेम ऑफ आई, नेम ऑफ आई मतलब नेम ऑफ टू, नेम ऑफ टू क्या क्लास? टी। इसने टी को प्रिंट किया, टी को प्रिंट किया, आई माइनस माइनस, नाउ आई बिकम्स, आई बिकम्स One is greater than zero. Condition true or false? True. हो जाएगा name of one. I के लिए आपका one है. Name of one क्या class? I. मैंने I को print कर लिया. I को print किया. उसके बाद I minus minus. Now I becomes zero. Okay. Zero is greater than or equals to zero. Condition true है. Equal sign भी है. तो name of zero print किया. Name of zero is B. I minus minus. अभी आई हो जाएगा आपका माइनस वन, आई बिकम्स माइनस वन, माइनस वन इज ग्रेटर देन जीरो ट्रू और फॉल्स? फॉल्स। तो देखो रिवर्स प्रिंट हो गया आपका TIB। बेटा लॉजिक आपको ना डेवलप करना है, पता है कि अगर रटोगे प्रोग्राम तो नहीं समझ आने वाला। क्लियर है क्लास? इज इट क्लियर? यस सर। यस सर। किसी को डाउट है? नो सर। सर ओके तो यही पे आप कंप्लीट करते हैं, मैं अटेंडेंस ले रहा हूँ, डोंट लीव द क्लास। ओके थैंक यू क्लास, थैंक यू सो मच।